Psych. Oh, good job, Bubba. देख सकते हो पौड़ी बिल्कुल बंद है और कोई भी चढ़ने का रास्ता नहीं है। और ये कैसे ऊपर क्लाइंब हाथों के सहारे अपने आप को खींचती हुई ऊपर की तरफ। और ये गिरने की प्रयास भी रह गया था, अभी जारी हो गया था और ये गिर गई थी बिल्कुल। और ये चूहे के साथ और ये नीचे छलांग लगाएगी और ये नीचे। Right here. Right here. Riley, look. Right here, look. Big stretch and that's it.